हमारे घर में ये चिड़िया का घोंसला कैसे गिर गया है और हमने इसका क्या किया। और आज सुबह जब उठता हूँ बाहर जाता हूँ तो ठंडे का और कोहरे ने अपना प्रकोप फैला रखा है। फिर हमने कुत्ते को रोटी दी और कुत्ते को रोटी देकर जब मैं बाहर जाकर देखता हूँ तो यहाँ पर चिड़िया का घोंसला और 2 बच्चे भी हमको उसी में देखने को मिलते हैं, जो कि हवा चलने के कारण गिर चुके हैं और ये देखने में काफी प्यारे लगते हैं। और जो कि ये बच्चे इस आर्यन को ही मिले थे और यही लेकर आया था। बाकी हम लोग अब इसको घोंसले में छोड़ देंगे। बाकी मैं इन चिड़ियों को रखने इतने ऊंचे पर चढ़ गया था, बाकी उतर चुका हूँ नीचे। अगर मिनी व्लॉग पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब